के ले लिया तो मनी समझावड़िया बाकी के माने जमा वाले मैं कौन उठन घर में आऊं ये हां हां तो भाई जो भगवान मोदिया ने हमरा भगवान ने आपने वो भी एक बात पूरी है और अरे भाभी बोले भी बोला मैंने भी से साथ और बोले वो अवस्था खराब हो मतलब के तो भगवान ने दिल में भगवान पहुंच तुमको अपन से क्यों मत मिलती पियर वो तुम अब आगे दांत जाते पूरा खाए समझो आदमी एक बात बहुत धमकी से गड़बड़ कर दिया देगी आगे जमीन को कीमा कहिए मतलब वो जगी नहीं तो वन टाइम में देते वो डोकरा का सीधा था जब तो अपने घर में लोग किलो रहने जब हमारे घर में किलो नहीं बचले बेला तो अकेला खेत मतलब तो है कौन चीजों को हमारे हाथ में फोन थोड़े नोट भाई जमीन आ गई तो हमारे बाप दादा की दुनिया थी जाती नहीं जो क्षेत्र वाली तो आज घर की जमीन आई तो जब आपके बच्चे बोल रहा हां इधर से थोड़ी याद आवे ना बाकी करूं बेला दी हां पहला ये बेला हां ना ये क्षेत्र बाप तो बड़ी भीड़ में बाहर रात हो गई हां देखो मैंने कैसे बोलो कि दूसरा भी पुरानी वजह से खाना डाली थी बाकी सब तो मुझे खर्चा मतलब जैसे आप बताओ ये काहे आदमी वो आदमी जिसको भाई मतलब ने रबारी का दी बात में नाकी जाती भीड़ तो भीड़ ने मतलब बीजा भीड़ तालो लोके बट जब मैं चली गई थी लीदी लीदी सबकी दीदी मां पिता इसी तरह मुझे तो सीधा सीधा बहुत सीधा को भीड़ डाल दी आदमी को ये बेटा बेटा बना हमें तो आई उसका काम पड़ता अच्छा बताओ मुझे वो के बाजू का माता खाने घर में रहने वाला माता भी की नहीं ये हालत हुई मतलब वो मां मतलब कापा बाल को घर तो बड़े रहे मतलब वो हजार लोग किया हाल के बहुत भीड़ जो है ये वो तो कोई कर दो बारी बारी बोलो तो अनेक पूरा पूरा सारा मतलब बीजा आदमी थोड़ा थोड़ा है दूसरी आटोड़ी में मतलब जब ना कोई छोड़ नहीं आज दिन का रेल वाले मतलब जगत छोड़ नहीं कर बोले अभी रबारी की गलती का मन बता मतलब आज तक रबारी का मन पहला 50,000 रुपया दिया था ये ब्याज काटा था आज किया बस हम थोड़ा ब्याज की वजह आदमी दूसरा बड़े भलो आदमी तो ये सुनी नाम तो हिलो दरबार में लगे चले जाता राठौड़ी टाइम इंदिरा गांधी आई वन टाइम की बात अरे याद राजा महाराजा राज थे ये हमें राजूरी है तीनी हां तीन ऊपर या दूर माते भीतर अच्छा ये दारू जगह में ऊपर दारू जगह में कौन तो माते पड़ता नादन बुद्धि में ये किया है मतलब आप सफेद गाबर आके 3 मीटर रखते और दूसरा भी और बोलो पहला के संत हां तुम्हारा वो बहुत भूल गया लगा बस 3 दिन जो 25 साल रही अच्छा अब तो बात हो गई और दूसरा दिन भी हाथी से वो भूल गया मैं दूसरा निकाल दो तो हां दारू हां हां वो बेला दिन तो बेबी के बनी ये तो मारूंगा बाकी आए हो भाई देव आज पर 3 वीडियो देव की पते 15 साल 10 साल है 15 से 25 साल पहला की बात तो मैं खेत से आई हूं मोटाराम हाल से नहीं बहुत ढके पड़े मोटाराम थोड़ा ढके पड़े ना वो तो पानी दिया वो तो सीधे पानी भरना के होता पानी भरना वो नहीं जा रहा बॉटम का मोरा बेटा दिख नहीं खड़ो हां हिले ए पानी और खड़ो होने की हिले ना चला पाना 3 बार गाड़ी भाई 2 बार ही छोड़ो उनके पास एक जगह अच्छा ये ना सलवर पैर के वो खड़ो वो राइट है ना बड़े एक बड़े बात थी आणि वाणियाने ताकत जो वाणियाने ताकत असते जो मोटा रामजी जो अपने समाज में माता ने बताती जो आदमी के वाणिया हम वाला सकल वाला कोई आज करोड़ों रुपए आदमी उड़ाए है अपने ताकत मोटा रामजी वाला भाई खला वो सफल बताओ जी मतलब हमारी
बाजी वाला कूदे हाथ